अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं इरफान खान एसएस गोट फार्म परलिका से हमारे यूट्यूब चैनल एसएस गोट फार्म में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ जमुनापरी सीप। ये एक मेल और एक फ़ीमेल की जोड़ी है दोस्तों। और जिस किसी भाई को इंटरेस्टेड हो इनमें तो वो हमसे संपर्क कर लें। रीजनेबल प्राइस में ये जोड़ी आपको ऑल इंडिया ट्रांसपोर्ट केयर करवाई जाएगी, आपके घर तक पहुंच करवा के देंगे रीजनेबल प्राइस में। हमारे दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पे संपर्क करें। हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब